अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जीएम सोलर एंड टेक। दोस्तों, आज हम ये एक एलईडी लाइट लेकर आए हैं जो आप मोटरसाइकिल के सामने इस्तेमाल करते हैं। ये 12 वोल्ट पे चलती है और ये बैटरी अगर बाइक में है तो फिर ये लगानी चाहिए, वरना ये अगर इंजन के वोल्टेज के साथ चलाएंगे तो ये जलने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो ये ख़राब हो चुकी है, तो इसे हम आज चेक करेंगे कि इसमें क्या मसला आ रहा है। तो हमने इसे ये पहले ऑन किया, ऑन नहीं हुई, अब ये इसे चेक कर रहे हैं। ये आपको भी दिखाते हैं कि इसमें क्या मसला है। ये देखें, मीटर आपके सामने आ रहा है। ये इसके हम वोल्टेज चेक कर रहे हैं। ये बाहर से जो तारें आ रही हैं उनके आगे तो वोल्टेज ये आ रहे हैं, आपको मीटर पे नज़र आ रहा है। और ये ऊपर जो एलईडी लाइट्स पर लगाते हैं तो हल्की हल्की वो भी ऑन होती हैं। लाइट्स तो सारी ठीक है, इसका मतलब अगर लाइट्स ख़राब नहीं है। दूसरे इसमें 2-3 आईसी लगे होते हैं। ये मुख्तलिफ स्टाइल्स में चलती है, इसलिए आईसी भी लगे होते हैं। ये देखें, इधर भी वोल्टेज आ रहे हैं, ये आपको मीटर पर नज़र आ रहा है। हाँ, तो ये इसके आपको नज़र आ रहा है कि ये इधर भी वोल्टेज आ रहे हैं, इधर भी ये वोल्टेज ठीक आ रहे हैं। ये देख, अभी मसला किधर आ रहा है इसका वो हम चेक कर रहे हैं। तो इधर तक तो ठीक है, ये काम हुआ। ये एक आईसी है ना, इसमें ये वोल्टेज आगे नहीं जा रही है, मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी। ये आईसी है ना एक, इससे वोल्टेज इसके शुरू में तो आ रहे हैं, लेकिन इससे ड्रॉप होकर आगे जाएंगे तो वो आगे नहीं जा रहे। उनको हम वोल्टेज को अभी चेक करेंगे। ये आईसी तो मिलता नहीं है, ना ही मिलेगा। इसे हम शॉर्ट करके देखते हैं। ये देखें, यूँ ही हमने इसे शॉर्ट किया तो ये एलईडी रोशन हो रही है और बिल्कुल ठीक तरह से हो रही है। तो अभी हम जुगाड़ यही लगाएंगे इसके साथ कि इसको शॉर्ट करेंगे। वो मैं आपको बताता हूँ कि कहाँ से शॉर्ट करना है इसको। अभी हम इसको चेक करते हैं शॉर्ट कैसे करेंगे। ये पहले हम इसे अच्छी तरह से जहाँ से शॉर्ट करना है सोल्ड करेंगे। ये देखें, मैं सोल्ड कर रहा हूँ। ये सोल्ड करने के बाद ये एक तार का टुकड़ा ले लेना है हमने, और उतना ही काट लेना है जितने की हमें ज़रूरत है। ये इतने की हमें ज़रूरत थी तो हमने ये काट लिया। इसे काट के दूसरी साइड से भी ये सोल्ड करने के बाद हम इसको लगा के चेक करते हैं। फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये किधर लगेगा। अच्छी तरह से इसको ये टांके लगाने हैं। अगर एक भी साइड से ये उतर गया और किसी दूसरे पॉइंट के साथ लग गया तो फिर ये मज़ीद जलने का ख़तरा है। ये सारी की सारी भी जल सकती है, हो सकता है फिर शॉर्ट करने से भी ना ऑन हो। तो ये आईसी ना मिलने की वजह से हमने ये जुगाड़ निकाला। अभी ये एक जगह पे शॉर्ट किया और चेक करते हैं। ये एक तार उतारी थी हमने, ये लगा कर देखते हैं। तो माशाल्लाह ये देखें जी, ये ऑन हो रहा है। तो ये किस जगह पे लगाएंगे, आपने मीटर से चेक कर लेना है कि वोल्टेज आ रहे हैं। और जो पहली पिन है ना इसकी आईसी की, उस पिन पर आ रहे हैं, और जो नीचे वाली पिन है उस पर नहीं आ रहे। तो ये पहले वाली पिन और नीचे वाली पिन उसके अपोजिट है, जो उन दोनों को शॉर्ट कर देना है। तो इंशाल्लाह ये आपके कनेक्शन बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो अभी हम इसको फिट करते हैं। फिट करने के बाद फिर दोबारा एक दफ़ा चेक करेंगे। ये अच्छी तरह से फिट कर लेना है इसको ताकि इसके अंदर पानी ना चला जाए। ये मैं शॉर्टकट दिखा रहा हूँ, अगर मुकम्मल प्रोसेस दिखाऊंगा तो ये फिर वीडियो बड़ी हो जाएगी, तो फिर देखने में मसला आएगा।
दोस्तों ये देखें बिल्कुल ओके हो चुकी है। दोस्तों हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।